मैंने कहा था इस चीज को जो तुम खेल रहे ना कमा लीजिए और 2 महीने के लिए तो और क्या बताओ ना बात होगा तो 2 महीने के बाद
काय से
क्या कर सकते हैं। अभी मैं जा ही नहीं पाऊंगा, 1 2 3 दिन में जा नहीं पाऊंगा।